Hello, I'm Dr. Pankaj Kumar, consultant physician, चिराई हॉस्पिटल। गाइस, खांसी जो होती है जनरली कॉमन कोल्ड की वजह से होती है, जो कुछ दिन में ठीक हो जाती है अपने आप या ट्रीटमेंट लेने के बाद। पर कुछ वार्निंग साइन सिम्टम होते हैं जो बताते हैं कि आपको सिंपल खांसी नहीं है, आपको सीरियस अंडरलाइंग प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे कि खांसी का 3 से 4 हफ्तों तक रहना, बुखार आना, खांसी के साथ खून आना या बलगम आना, या लेटने के ऊपर खांसी ज़्यादा तेज़ होना। ये बताते हैं कि आपको अस्थमा, सीओपीडी, लंग कैंसर, निमोनिया या फिर हार्ट कंडीशन हो सकती है। अगर ये सब सिम्टम आपके पास है तो आप नियर बाई हॉस्पिटल या डॉक्टर के पास जाएँ और प्रॉपर डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट लें। थैंक यू।